दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इतिहास का सबसे खतरनाक भूकंप कब और कहां आया था? चलिए मैं आपको बताता हूं। 23 जनवरी 1556 को चीन के शांशी प्रांत में भूकंप आया था और इस भूकंप की वजह से 8 से 9 लाख लोगों की जान चली गई थी। और ऐसा बताया जाता है कि इस भूकंप की वजह से वहां की 60% आबादी भी खत्म हो गई थी और साथ ही साथ 840 किलोमीटर तक का एरिया भी तबाह हो गया था। और क्या आप जानते हैं कि ये भूकंप कितने मैग्नीट्यूड का आया था? ये आप मुझे पता करके बताइए कमेंट सेक्शन में। मुलाकात होगी फिर एक नए फैक्ट के साथ।